हे गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज हम बात करेंगे फीटल डॉपलर के बारे में। जो ये आप वीडियो में देख रहे हैं फीटल डॉपलर है, जिससे हम क्या करते हैं, जो प्रेग्नेंट वुमेन्स होती हैं उनमें हम आफ्टर 16 वीक्स के बाद हम बेबी का हार्ट साउंड सुन सकते हैं। फीटल डॉपलर हम यूज़ करते हैं आफ्टर द 6 वीक्स ऑफ प्रेगनेंसी एंड टिल द प्रेगनेंसी तक हम फीटल हार्ट रेट साउंड इससे हम सुन सकते हैं। दिस इज़ वेरी यूज़फुल कि बेबी का मूवमेंट कैसा है, इससे हमें ये पता चलता है। इफ़ यू लाइक माई वीडियो प्लीज़ डू सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर। थैंक यू, हैव अ नाइस डे।